वाह, आज तो खेलने में मजा आ रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है ऐसे खेलते हुए। मुझे तो कंचियां, ये देखो इसके पास तो बहुत सारी कंची है। भैया मुझे भी दे दो एक कंची खेलने के लिए। चल यहाँ से परे चल, नहीं मिलेगी तुझे। मेरे को कंची नहीं मिली बुआ जी, मुझे भी खेलने के लिए कंची चाहिए। कंची चाहिए बेटा? हे भगवान, मेरी भतीजी के लिए कुछ अच्छा सा खिलौना भेजो प्लीज भगवान जी। तो अरे वाह, भगवान ने सुन ली, हमें एक बहुत सुंदर हॉर्स घोड़ा दिया है भगवान ने खेलने के लिए। किट्टू ये लो, आप इस घोड़े से खेलो, बहुत ही सुंदर है। इसके ऊपर तो आप बैठकर घूम भी सकते हो। ये देखो मेरी बुआ जी के लिए वीडियो